क्या नाम है आपका? विजय कुमार। क्या हुआ है यहाँ पे? ये नगर निगम कॉलोनी और सारे जो एरिया है पीछे तालाब और सिकला वगैरह ये सब पानी से डूबा हुआ था। यहाँ पर अतिक्रमण जो ऐसे ये पूरा बंद था ये सब। उसको खुलवाया गया, खुलवाते समय मशीन ने जब चेक लगाया तो उसमें दीवार नाले की दीवार हमारी गिर गई थी तो बनवाना ये मतलब नाला खोलते समय ये गिरी है? ये गिरी अपने आप नाला। कितने बजे की बात है सुबह? ये अभी 1 घंटे पहले। तो नाला खुला हुआ था पहले से? नाला ये जो ब्लॉक था पानी से। तो ये बाकी का नाला भी खोला जाएगा? ये थर्मोकोल वगैरह ये पिछला हिस्सा जो आता है बह के वो यहाँ अटका हुआ था आके। सुबह खबर मिली व्यापारियों के द्वारा कि ये नाला जो है जेसीबी के द्वारा खोला जा रहा है। व्यापारियों ने बताया इनको, जो ये हैं, जो भी नगर निगम के कर्मचारी हैं, कि पिछले सरकार में भी और पिछले मेयर कालकाल में भी ये बताया गया था कि इस नाले की दीवारें जो हैं कमज़ोर हैं, इस नाले की खुदाई ना की जाए, पीछे जाल लगाया जाए। नगर आयुक्त जी से मैंने तुरंत फ़ोन पे बात करी। नगर आयुक्त जी ने कहा शोभित जी आप जब तक पहुंचेंगे नहीं काम शुरू नहीं होगा। लेकिन इन शख्स को नगर निगम की इतनी जल्दी थी कि एक नगर निगम का निवृत्त कर्मचारी है जिसका नाम है विष्णु, जो कि रहने वाला है बिहारीपुर का, जिसका कोई लेना देना नहीं, उसने ही ना आदेशित किया कि आप तोड़िए। आप इनसे ये पूछिए कि ख्याली यही कोना मिला था पीछे से नाला छोड़ के, आपको यहाँ कैसे पता कि यहाँ पे नाला भरा हुआ है, जबकि नाला बंद था यहाँ पे? कैसे पता? पीछे खुला हुआ नहीं देखेंगे, यहाँ पता था इनको बंद है। ये बुरी नीयत से व्यापारी को चोट पहुंचाने के लिए किया गया, क्योंकि विष्णु ने व्यापारियों से पैसों की मांग की थी। इनसे ये पूछिए कि इन्होंने किसके आदेश पे तोड़ा। नगर आयुक्त से मेरी बात हुई, नगर आयुक्त का कोई लिखित में आदेश नहीं है, फरवरी आदेश। विष्णु नगर निगम का जो है रिटायर्ड कर्मचारी है और उसकी गुंडागर्दी नगर निगम के कर्मचारियों पर लगातार चलती है। इस बात को कहने में मुझे कोई गुरेज नहीं है।